आपका भाई रोनी सिद्धू मोटर से नरेंद्र। ये गाड़ी डेट है, इस गाड़ी का सस्पेंशन में आवाज़ है। तो अब इसको हम देखते हैं सस्पेंशन में क्या क्या आवाज़ है, क्या क्या प्रॉब्लम है। तो इसकी जल्द से आज आवाज़ बंद करेंगे। आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या आवाज़ है। ये इसका सस्पेंशन की चेसी पूरी खोल रहे हैं हम। ये देख सकते हो आप, सारा पूरी चेसी इसका उतार रहे हैं। उतारने के बाद ये आप देख सकते हो, ये चेसी खोल रहे हैं। ये हमारे कारीगर हैं। तो इसकी चेसी उतारने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या दिक्कत है। इसके शॉकर भी देखे जाएंगे, शॉकर कैसे हैं, क्या है। तो मैं आपको फ्रेंड्स इसकी चेसी उतारने के बाद दिखाता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, ये इसके एक एंड, ये एंड ख़त्म है। ये बाल जोड़ इसके ठीक है, ये चल जाएंगे। इधर दिखा बेटा, ये आप देख सकते हो। ये देखते हो फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हो, आपको दिख रहा हो तो प्ले है इसके अंदर। तो इसको खुलवाएंगे, फिर देखते हैं इसके अंदर क्या है। इधर का भी बाल जोड़ ठीक है, एंड ख़त्म है। मगर ये टंकी राड की लिंकेज है इसकी, ये लिंकेज भी ख़त्म है। ये देख सकते हो आप। अब ये गोली इसकी चिमटे की, ये भी बिल्कुल ख़त्म है। ये जंपर के बुश होते हैं, ये डलेंगे। इधर की गोली बिल्कुल ख़त्म है, ये भी कटे बड़े हैं। तो इसका ये कुल मिला के इसका सारा पूरा सस्पेंशन का काम होगा। और इसके ये शॉकर हैं, शॉकर इसके, एक मिनट, शॉकर तो अभी ठीक लग रहे हैं इसके, देखते हैं। ये कैलिपर भी ठीक लग रहे हैं। ये तवे भी इसके कटे हुए हैं, लेकिन कस्टमर अभी नहीं करा रहा काम। या देखते हैं फेस कराएगा तो। बाकी शॉकर तो ठीक है फ्रेंड्स। इसका अभी खोलता हूँ, इसे करा के मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या है। खोलो भाई, इसे खोलो। ये देख लो भाई साहब, इधर पास रहो, कस्टमर को दिक्कत नहीं होनी चाहिए कोई भी। ये आप देख रहे हो ना, ये सब कटा हुआ है आपका। तो बताओ, आवाज़ नहीं आएगी तो क्या होगा गाड़ी का? टायर नहीं खाएगी तो गाड़ी क्या होगा? तो अब इसको हम सारा दोबारा ढंग से रिप्लेसमेंट करेंगे, उसके बाद आपको दिखाते हैं इसे नया फिट करने के बाद। ठीक है फ्रेंड्स, तब तक के लिए ये फ्रेंड्स देखो, हमने इसकी चिमटे की ये गोलियाँ नहीं डलवा दी हैं। इसके आप देख सकते हो, ये बुश नहीं डलवा दिए हैं। और जंपर राड के बुश पूरे पुराने देख सकते हो आप, ये इसके ब्रुश नहीं डलवा दिए हैं। लिंकेज हमारी ये बिल्कुल ठीक है अभी, तो थोड़ा हमने चला दिए हैं। ये स्टीयरिंग के अंदर जो हमारी प्ले थी आप देख सकते हो, ये हमने इसका काम करा दिया। और इसका ये रियर माउंटिंग टूटा हुआ था, रियर माउंटिंग चेंज कर दिया है। तो हमारा सस्पेंशन ओके हो गया है। तो आइए इसको फिट करते हैं। फिट करने के बाद देखते हैं हमारा क्या प्रोसीजर है। फिट करो भाई। तो भाई जी अपनी गाड़ी फिट कर दी है बिल्कुल। हमारा ये सस्पेंशन बिल्कुल ओके हो गया है। इसके अंदर आपको मैं दिखाऊंगी अपना गाड़ी बिल्कुल ओके हमारी होगी। बिल्कुल जो घट आवाज़ आती थी बिल्कुल ख़त्म हो गई है इसकी। तो अब ये सारा फिट कर दिया है। अब जाके इस गाड़ी की अलाइनमेंट होगी, अलाइनमेंट होने के बाद गाड़ी ओके। तो मिलते हैं भाई जी नेक्स्ट वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद। ठीक है भाई, जब तक के लिए मिलते हैं। जय हिंद।